मोर भारत का राष्ट्र पक्षी होने के साथ साथ बहुत ही मनमोहक और खूबसूरत पक्षी भी है। मोर के बड़े बड़े खूबसूरत पंख हर किसी को पसंद भी आते हैं। ये बात तो हम सभी जानते हैं कि मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, लेकिन आज भी ऐसी बहुत सी बातें हैं मोर के बारे में जिन्हें आमतौर पर लोग नहीं जानते। जैसे कि एक कहावत मोर के लिए बहुत ही ज्यादा प्रचलित है कि मोर कभी संभोग नहीं करते, लेकिन दोस्तों ये हकीकत नहीं है। हकीकत क्या है आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो चलिए जानते हैं मोर से जुड़ी कुछ ऐसी बातें जिनके बारे में आज से पहले आपने शायद ही